मैं टूल लेके आ गया हूँ। ये गर्मी बहुत ज्यादा है यार, पूरा बुरा हाल हो गया है, बट फिर भी कर रहे हैं। लो भाई एग्जॉस्ट बाहर आ गया, ये देख लो, ये यूशिवर एग्जॉस्ट है जो कि 1 लाख रुपए का एग्जॉस्ट है। ये खुल गया है, अभी एग्जॉस्ट खुल चुका है ZX 10R पे। भाई कोई एग्जॉस्ट नहीं है, आवाज सुनो बहुत लाउड, मतलब मैं बिना सुने कहता रहा हूँ, सिर्फ ऑन कर सकता हूँ। रेव मुझे नहीं लगता, जल देख लो अगल बगल में कोई घर नहीं है, कुछ नहीं है, बट स्टिल मैं ऑन करने से डर रहा हूँ क्योंकि ये वर्ल्ड की अब लाउडेस्ट बाइक हो गई। जाओ और बोल दो, क्योंकि किसी ने बिना एग्जॉस्ट की बाइक नहीं चलाता कोई। सुनो आवाज, मैं रेव नहीं कर रहा हूँ भाई, 2000 RPM तक लेके जा रहा हूँ। ये बहुत लाउड है, और जो ये है ना, मतलब ये अब इसको 10x लाउड करने वाला है। ये देख लो, लो भाई कर दिया फिर वही काम आपके भाई ने, जो कि किसी ने नहीं करा था। लगा दिया है एग्जॉस्ट, इसको अच्छे से पहले फिट करेंगे। इधर से आके दिखा दे भाई कैसा लग रहा है। देखो भाई ZX 10R पे लगा दिया है ट्रम्पेट, सुना दे फिर आवाज, कर दे स्टार्ट इन 1 2 3। आवाज सुनो, वर्ल्ड की पहली बाइक होने वाली है ट्रम्पेट के साथ। नहीं होगा भाई, चीज लग रही है यार, क्या बना दिया भाई आपके भाई ने बाइक को।